एक बार गांव में एक बिल्ली और एक बकरी रहती थी। बिल्ली रोज दूध पीने के लिए चुपके से बकरी के पास जाती। बकरी ने सोचा, अगर मैं बिल्ली से दोस्ती कर लूं, तो वह चोरी नहीं करेगी। दोनों ने साथ में खेलना और खाना बांटना शुरू कर दिया। धीरे धीरे वे सबसे अच्छी सहेलियां बन गई। दोस्ती और वास्तु बांटने से प्यार बढ़ता है।